क्या आपको लगता है कि इंजन जितना बड़ा होगा वह उतनी ही तेजी से घूमता होगा? लेकिन सी में बिल्कुल उल्टा है। एक जहाज का इंजन एक मल्टी फ्लोर बिल्डिंग जितना लंबा हो सकता है और एक एकल सिलेंडर इतना चौड़ा हो सकता है कि एक वयस्क व्यक्ति अंदर खड़ा हो सके। फिर भी उस विशाल आकार के बावजूद इसकी रोटेशनल मोशन आश्चर्यजनक रूप से धीमी है, जो अक्सर एक सामान्य मोटरसाइकिल के आरपीएम से कम होती है। और फिर भी ये धीमा चलने वाला इंजन 1000 टन वजन वाले जहाज को हजारों मील के खुले महासागर में धकेल सकता है। कारण सरल है, जहाजों को तीव्र त्वरण की आवश्यकता नहीं होती है। एक बार जब वे क्रूजिंग गति तक पहुंच जाते हैं तो वे वास्तव में निरंतर जल रेजिस्टेंस से लड़ रहे होते हैं। यह एक दौड़ नहीं है, यह खींचतान के खिलाफ एक लंबी स्थिर लड़ाई है। You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put